तो मात्र एक ही महीना हो रहा है इस वोल्टास एसी को परचेस किए हुए, और ये जब चलता है तो कस्टमर बोल रहे कि साउंड करता है। तो चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम निकलता है इसमें। तो जैसे ही इसका ऊपर वाला कवर खोले तो देखिए यहाँ पे पेपर सटा हुआ था और वो कटा हुआ है। ये पक्का चूहा का ही काम है। और देखिए ये वोल्टास का नया मॉडल है, तो वोल्टास नया मॉडल में रिमोट का भी चेंजिंग किया है थोड़ा बहुत। और अब एसी को ऑन कर लिए, देखते हैं क्या दिक्कत है। और एसी का फिल्टर देखिए थोड़ा बहुत गंदगी है, तो इसको पहले क्लीन कर लेते हैं, तब तक एसी मेरा चल रहा है। और ये पेपर को चूहा काटा कैसे है चलिए वो दिखाते हैं। तो देखिए एसी का कॉपर पाइप जहाँ से बाहर निकला है वहाँ देखिए हॉल खुला पड़ा है, इसी का वजह से चूहा अंदर घुस रहा है। तो देखिए काम एक का करने आए थे, दोनों काम पैक कर दिए बढ़िया से, ताकि फ्यूचर में चूहा घुसकर काटे नहीं, क्योंकि चूहा काटने का गारंटी वारंटी कंपनी भी नहीं देता है। और जो साउंड कर रहा था चूहा का वजह से ही करता होगा।